तो मिलिए इन विचित्र प्राणी से जिनका नाम है कोमल, और ये रहती हैं एक छोटे से गांव में जो कि चारों तरफ से ऊंची ऊंची पहाड़ियों से घिरा हुआ एक छोटा सा गांव है। ये अधिकतर आपको खेतों में कुछ खाते पीते हुए या फिर खेतों में कुछ दैनिक कार्य करते हुए नजर आएंगी। इनको इंसानों की अपेक्षा पेड़ पौधों और जानवरों से बातें करना अच्छा लगता है, तो इसलिए आप इन्हें अधिकतर वनों में पेड़ पौधों से कुछ बातें करते हुए ही पाएंगे। कभी कभी ये उदास भी हो जाती हैं क्योंकि इंसानों के बीच में रहकर इनमें कुछ गुण इंसानों वाले भी आ गए हैं। क्योंकि यह एक विद्यार्थी भी हैं तो कभी कभी किताबें खोलकर ये विद्यार्थी जीवन का पालन भी कर लेती हैं। आगे आने वाली वीडियोस में आप इन्हीं के दैनिक जीवन और इनके गांव की संस्कृति और रहन सहन देखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।